आखिर मूवीज में साउंड इफेक्ट कैसे बनाए जाते हैं, ये जानकर आप भी हैरान हो जाओगे। सबसे पहले फिल्मों में बारिश के सीन की आवाज को दिखाने के लिए ये लोग शक्कर को छाते पे गिराते हैं, कुछ इस तरह से। नेक्स्ट, जो घोड़ों के दौड़ने की आवाज दिखाई जाती है वो असल में असली आवाज नहीं बल्कि कोकोनट को मिट्टी पे इस तरह पटकने की आवाज होती है। नेक्स्ट, वन ऑफ द मोस्ट पॉपुलर गेम माइनक्राफ्ट में जो बंदे की चलने की आवाज होती है असल में उन्हें कुछ इस तरह बनाया जाता है। लेकिन भाई जो असली आर्टिस्ट है वो तो ये बंदा है। वीडियो कैसा है?